हेलो नमस्ते। ये देखिए आज का ताज़ा खबर, आज की सबसे बड़ी खबर। ये हमारे यहाँ विदेश में बारिश हो रहा है, तो आप लोग देख सकते हैं बहुत बेहतरीन, बहुत अच्छा बारिश हो रहा है। तो कैसे हैं आप लोग के यहाँ बारिश हो रहा है कि नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं छोटा सा ब्लॉग बना रहा हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं कितना खूबसूरत नज़ारा है, कितना अच्छा मौसम है। हमारे यहाँ बारिश हो रहा है, तो आप लोग भी बताइए आप लोग के यहाँ बारिश हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जैसा भी होगा तुरंत बताइए। मैं छोटा ब्लॉग बना रहा हूँ, आपका भाई, आपका दोस्त गोलू कुमार। तो आप लोग भी मुझे देख सकते हैं, मैं ऐसे ही बारिश में खड़ा होकर ब्लॉग बना रहा हूँ। तो आप लोग भी बनाइए और बताइए कैसे हैं आप लोग, क्या हाल है। सबको गुड मॉर्निंग, नमस्ते, लव यू।